अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हायर की फ्रिज है ये, इलेक्ट्रॉनिक हायर रेफ्रिजरेटर HRF-898W। ये इसकी स्पेक्स है टोटल, जो डायग्राम और सारा इसका लिखा वॉल्यूम मेरा, मेड इन थाईलैंड। ये इसका सीरियल नंबर, फ्रिज का कोड नंबर पीछे लिखा हुआ है। ये DC इन्वर्टर कंप्रेसर, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के साथ सारा। ये सारा कंडेंसर चौक हुआ था पहले, सारा बंद था टोटल आल टू आल डस्ट के साथ। और ये इसका लिखा हुआ है रेफ्रिजरेटर R600A। ये मॉडल है कंप्रेसर का, और ये चल नहीं रहा। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट इसके साइड पे लगा हुआ है। ये इसका इलेक्ट्रॉनिक्स बोर्ड है, DC कंप्रेसर। हाँ जी, चेकिंग के बाद ये एक मसला मिला है, ये ज़ेनर डायोड चेकिंग का ये शॉर्ट है, और एक ये रेक्टिफायर, ये देखें ये रेक्टिफायर। ये भी शॉर्ट है। ये कैपेसिटर जो सा वीक था, थोड़ा फटा हुआ है सारे इसका ऊपर से, यहाँ पे चेंज किया है। ये रेक्टिफायर मेन जो दो, और ये कैपेसिटर जो मेन है, और ये मेन जो थी ये NTC कॉइल, ये फटी हुई थी, पहले ही फटी हुई थी ऑलरेडी। इसे यहाँ पे चेक करके पूरा बॉक्स में फिटिंग की है। DC इन्वर्टर सप्लाई है ये कंप्रेसर की। कंप्लीट चेकअप करने के बाद इसे बॉक्स में फ़िट करके कंप्रेसर के साथ संभल करके चेक किया है। और ये फ़ैन जो है ये मैक्सिमम 5 मिनट बाद चला है। 5 मिनट कंप्रेसर के चलने के 5 मिनट बाद ऑन हुआ है। और ये इसकी मेन पावर सप्लाई है, जिस पे अंदर जो पंखे हैं, ऊपर नीचे सेंसर, थर्मोस्टेट सब, ये मेन सप्लाई वो है, पावर सप्लाई। अब इसकी पूरी फिटिंग करेंगे। फिटिंग कंप्लीट हो गई है। ये रहा पंखा चल रहा है इसका, ये कंडेंसर वाला कंडेंसिंग अच्छी हो रही है, साफ़ कर दिए कंडेंसर ब्लोअर के साथ। और ये कंप्रेसर है, कंप्रेसर चल रहा है, अच्छी वर्किंग कर रहा है, बेहतरीन वर्किंग कर रहा है, एम्पेयर भी सही ले रहा है। और बैक कवर फिट कर दिया है प्रॉपर ऑल टू ऑल। और फ्रिज A1 चल रही है, -18 टेम्परेचर है, बेहतरीन टेम्परेचर है, सब कुछ ऊपर नीचे ठंडक भी सही आ रही है। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके।